friends, I'm Arpita, Karwa, and in this video lecture, I'm going to talk about the new online exam pattern of UGC NET exam. So we all know that earlier the exam was conducted offline. That means you were given an OMR sheet in which you had to fill your responses and it was a pen paper test. But recently a change was made and now the exam is going to be conducted online. And I know that because the exam is conducted online, there are a lot of students who are extremely nervous. I was looking at the comment section of my YouTube channel and I was amazed to see that almost every other student is asking me to make a video on this online pattern. So I thought of making a video in which I'm going to clear all your doubts. Because there are a lot of students jinke dimag mein ye constant sawal hai ki online pattern kaisa hoga, hum screen pe responses kaise mark karenge, agar mujhe koi answer change karna hai to wo kaise hoga, screen pe kya kya cheeze dikhengi, kin buttons ko use karna hai, agar main isse galti se koi button dab gaya to aisa na ho ki submit ho jaye paper aur maine answers mark nahi kare ho, agar mujhe koi response badalna hai to wo kaisa hoga. So there are a lot of questions which are there in your head, and in this video I'm going to answer each and every question of yours. So it's important that you watch this video till the end. Also, I would like to mention that we are going to have a step-by-step approach, and in this step-by-step manner I'm going to clear all your doubts and I'm going to acquaint you to the main instructions, main symbols, main things that you're going to see on your computer screen on the day of the exam. So before we move ahead and talk about the step-by-step approach of attempting the UGC NET online exam, you must get your basics right. So let's first understand a few basic points about the NTA UGC NET exam. The first important thing that you must remember is that from now onwards, the exam, the UGC NET exam, is going to be conducted by a new testing agency, which is NTA, National Testing Agency. The paper pattern and the syllabus still remains the same. So we'll be having two papers, paper one and two. Both the papers are going to be conducted on the same day. The timing is mentioned in your admit card or your exam hall ticket, so you can check that. You should also remember that in paper one, you are going to get 50 questions, whereas in paper two, you are going to get 100 questions, okay? All the questions are going to be of 2 marks and there is no negative marking. So that's the biggest boon for NET aspirants, because there is no negative marking. You're free to answer the questions without thinking that, okay, maybe the marks would be deductive if I answer it incorrectly. Apart from that, you should also remember that the paper is going to be online. Now, there are a lot of students who are worried about this new pattern. They say that we are not computer friendly. We've never given an online paper. So is it going to be difficult? I'm telling you guys, from my past experience, I've given a lot of online exams. Online exams are way better than the pen paper test. Why? Simply because, number one, it is going to save a lot of your time. You remember in my previous videos, I've mentioned it continuously that please, before the time ends, you need to keep 15 minutes for marking the OMR sheet, marking your answers in the OMR sheet. In an online exam, you don't need to worry about marking an OMR sheet. Also, you must remember that the mistakes that sometimes students make while they are marking in the OMR sheet is not there in the online exam, because whatever you're marking, it's there in front of you. You cannot answer 2 and mark 3 on the OMR sheet. So this mistakes that students make is not going to be there in any online exam. Also understand that every online exam is very simple. It's very user friendly, just like our mobile phones. We never hesitate to open a new app in our mobile phone, because we know that there are a lot of things that are going to assist us in the functioning of the app. So we are going to understand a lot of things while looking at the screen itself. All the options are given clearly on the screen. The same thing is there in any online exam. Everything that you need is in front of your screen.
screen. So you don't need to worry, okay, how to do this. It's there in front of you. You just need to click a button and the things would be sorted. So from my side, I would suggest you not to worry about the online setup because it's way easier and way better than the pen paper OMR test. Now that we have known the basics, it's time to look at the online setup. हमारी कन्वीनियंस के लिए NTA ने ऑलरेडी अपनी वेबसाइट पे मॉक टेस्ट अपलोड करे हैं एंड जिस फॉर्मेट में मॉक टेस्ट है वी आर अज्यूमिंग कि हमारा पेपर भी उसी फॉर्मेट में आएगा. सो आज इस पूरे वीडियो में आई एम गोइंग टू टेक यू थ्रू दिस एंटायर मॉक टेस्ट सेशन एंड साथ ही साथ हम स्टेप बाय स्टेप समझेंगे कि किस तरह से हमें ऑनलाइन एग्जाम देना है. देखिए फर्स्ट स्टेप है लॉग इन में अपना डिटेल्स भरना. नाउ इसमें तो आपसे यूजर नेम पासवर्ड मांगा जा रहा है बट एग्जाम वाले दिन We assume कि आपसे जो आपके एडमिट कार्ड पे रोल नंबर और एप्लीकेशन नंबर है वो फिल करने को बोला जाएगा. तो आपको अपना रोल नंबर, अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ, जो भी क्रेडेंशियल्स पूछे जाते हैं वो आपको फिल करने हैं और उसके बाद आपको लॉग इन पे क्लिक करना है. तो आप देखेंगे कि उसके बाद आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे एक दूसरे पेज पे विच इज जनरल इंस्ट्रक्शन. सो स्टेप वन वॉज फिलिंग द क्रेडेंशियल, स्टेप टू इज रीडिंग जनरल इंस्ट्रक्शन. नाउ जनरल इंस्ट्रक्शंस बहुत ध्यान से पढ़िएगा बिकॉज आई डोंट वॉन्ट कि आप इंस्ट्रक्शंस की वजह से मार्क्स लूज कर जाए. तो एक एक इंस्ट्रक्शन पढ़िए. अभी कहीं टाइमर नहीं चल रहा है तो आपको जल्दी करने की कोई जरूरत नहीं है. आप चाहें तो आप लैंग्वेज भी बदल के हिंदी कर सकते हैं अगर आप हिंदी में कन्वीनियंट है. उसके बाद आप एक चीज देख पाएंगे कि यहाँ पे इन्होंने कुछ सिम्बल्स दिए हैं. ये सिम्बल समझ पर ही आप पेपर को अच्छे से अटेम्प्ट कर पाएंगे. इन सिंबल्स के बारे में मैं अभी कुछ देर में आपको बताऊंगी बट फॉर नाउ यू मस्ट अंडरस्टैंड दैट जितने भी जनरल इंस्ट्रक्शंस के सिंबल्स हैं ये बहुत क्रूशियल है आपके पेपर के लिए. पूरा क्वेश्चन के जितने भी इंस्ट्रक्शंस है उसे पढ़ने के बाद यू नीड टू क्लिक ऑन दिस चेक मार्क व्हिच सेज आई हैव रेड एंड अंडरस्टूड द इंस्ट्रक्शन एंड उसके बाद आपको क्लिक करना है प्रोसीड पे. इसके साथ आपने दो स्टेप्स पूरे कर लिए हैं. फर्स्ट स्टेप वॉज आपको अपने क्रेडेंशियल्स भरने हैं एंड सेकेंड स्टेप इज रीडिंग द जनरल इंस्ट्रक्शन एंड क्लिकिंग ऑन द चेक मार्क्स आई हैव रेड द इंस्ट्रक्शन. नाउ यू कैन सी इन फ्रंट ऑफ योर आईज द स्टेप थ्री. सो दिस इज द पेज जो आपके सामने एक घंटे तक रहेगा. इस पेज के जितने कॉम्पोनेंट्स है उसको जानना बहुत जरूरी है. सबसे पहले आप देखेंगे टॉप कॉर्नर पे यहाँ पे आपका फोटोग्राफ आपको दिखेगा, नेम दिखेगा, सब्जेक्ट दिखेगा एंड टाइम रिमेनिंग दिखेगा. सो आपका टाइमर यहाँ पे चल रहा है. उसी के नीचे आपको वापस से वही सिंबल्स दिख रहे हैं जो आपने इंस्ट्रक्शन सेक्शन में देखे थे एंड इसके बाद आपको एक क्वेश्चन पैनल दिख रहा है जिसमें सारे क्वेश्चंस जो है वो आपको नंबर वाइज डिस्प्ले हो रहे हैं. अगर आप इस सेक्शन में देखें यहाँ पे तो आपको एक एक क्वेश्चन दिख रहा है और क्वेश्चन के नीचे आपको एमसीक्यूज दिख रहे हैं. आप जिस भी बुलेट पे क्लिक करेंगे वो सेलेक्ट हो जाएगा. ये बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ये सेव इन नेक्स्ट का ऑप्शन है, देन सेव इन मार्क फॉर रिव्यू ऑप्शन है, क्लियर रिस्पॉन्स ऑप्शन है, मार्क फॉर रिव्यू एंड नेक्स्ट ऑप्शन है. इसके अलावा बैक एंड नेक्स्ट ऑप्शन है और एक सबमिट का ऑप्शन है. तो ये ऑप्शंस पता होने बहुत जरूरी है. नाउ लेट्स स्टार्ट विथ द ऑप्शन नंबर वन. क्वेश्चन वन आपने पढ़ा, उसके आपको अगर आंसर आता है, सपोज उसका आंसर थ्री है तो आपने थ्री मार्क किया. इसे मार्क करने के बाद आपको क्लिक करना है सेव इन नेक्स्ट. जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर वन ग्रीन हो गया है. दैट मींस जब भी आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं उसे आंसर्ड मान लिया जाता है और इस पैनल में उसका जो सिंबल है उसका कलर हो जाता है ग्रीन. नाउ हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू. सपोज क्वेश्चन नंबर टू में जो ऑप्शंस है उसमें आप कंफ्यूज्ड हैं, आपको लगता है या तो वन है या टू है बट आप टू के लिए ज्यादा श्योर है. स्टिल यू आर नॉट वेरी श्योर अबाउट दिस आंसर, आपको लगता है कि हो सकता है आप बाद में चेंज करें. तो टू पे क्लिक करने के बाद आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है विच सेज सेव एंड मार्क फॉर रिव्यू. इसका मतलब ये है फ्रेंड्स कि ये आंसर जो आपने अभी अभी आंसर किया है टू, वो चीज मान ली जाएगी कि अगर आपने उसे चेंज नहीं किया सबमिट पे क्लिक करने से पहले तो इसे एग्जामिनर एज अ करेक्ट ऑप्शन ले लेगा. ओके बट ये ब्लू में या पर्पल में इसलिए है जिससे आप पूरे क्वेश्चंस करने के बाद वापस इस क्वेश्चन पे आके एक बार फिर से इसे अपने हिसाब से करेक्टली आंसर कर पाए. ओके सो
answered and marked for review. This will be considered for evaluation. अगर आप save and mark for review करते हैं, that means आपने जो answer mark किया है, वो answer evaluate होगा. Okay? Now, suppose question number 3 आपने पढ़ा और इसमें आपको कोई भी idea नहीं है और आप इसे बाद में करना चाहते हैं, तो you can click on this option which says mark for review and next. ये mark for review हो जाएगा. That means इसमें green sign नहीं है. Why? Because इसमें आपने कोई option नहीं भरा है. इसमें आपने सिर्फ इस question को लिख दिया है कि ये question बाद में आप एक बार check करना चाहेंगे या वापस attempt करना चाहेंगे. तो ये तीन options आपको मैंने बताए. अगर आप save and next करते हैं तो वो green हो जाएगा. आप save and mark for review करते हैं तो वो blue हो जाएगा with a green dot. That means इस question का अगर आपने वापस answer नहीं दिया तो इसी answer को सही मान लिया जाएगा. That means इसी answer को as a response मान के evaluate किया जाएगा. And एक option है mark for review and next. That means इस answer पे आप बाद में वापस आना चाहेंगे और फिर इसे attempt करना चाहेंगे. और इसके अलावा ये दो options आपको और दिख रहे हैं, next and back. Next पे जब आप click करते हैं तो आप next question पे move होते हैं और ये question जो है वो आपका रेड हो जाता है. ओके, रेड मींस नॉट आंसर्ड, आपने आंसर नहीं किया है. एंड व्हाइट मींस नॉट विजिटेड, ये बाकी सारे क्वेश्चन व्हाइट है बिकॉज अभी तक आपने इनको पढ़ा नहीं है. अगर मैं क्वेश्चन नंबर 5 को पढ़ के आगे निकल जाती हूँ तो ये नॉट आंसर्ड माना जाएगा. तो आप देख सकते हैं कि इन बटन्स में आप जो जो ऑप्शन चूज करेंगे उस अकॉर्डिंग यहाँ पे कलर्स चेंज होते हैं और उस अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं कि आपने कितना क्वेश्चन सही किए हैं और किन क्वेश्चंस को आपको वापस से रीचेक करना है या फिर रिव्यू करना है. एक और ऑप्शन इसमें है क्लियर रिस्पॉन्स. सपोज मैंने 4 को मार्क किया और मुझे लगता है 4 सही नहीं है, 3 सही है. ओके, तो मैं यहां से भी शिफ्ट कर सकती हूँ और इसके अलावा मैं यहाँ से क्लियर रिस्पॉन्स कर सकती हूँ. तो क्लियर रिस्पॉन्स करके मैं इसे नेक्स्ट पे जा सकती हूँ. दैट मीन्स मैंने इस क्वेश्चन को अभी अटेम्प्ट नहीं करा है. तो क्लियर रिस्पॉन्स से आपने जिस भी एमसीक्यू के बटन पे क्लिक किया है या जिसे मार्क किया है वो हट जाएगा. तो ये कुछ ऑप्शंस है जो आपको ध्यान में रखने हैं. और वंस यू हैव डन ऑल द क्वेश्चंस, आप चाहे तो आप वापस उस क्वेश्चन पे आके उसे उनके रिस्पॉन्सेस चेंज करके आप आगे बढ़ सकती हैं. ओके, वंस यू हैव डन ऑल ऑफ दिस यू कैन क्लिक ऑन सबमिट बटन. सबमिट पे क्लिक करते ही आपका टेस्ट एंड हो जाएगा. दैट मीन्स ये माना जाएगा कि आपने पेपर कंप्लीट कर लिया है. आपके सामने सारे ऑप्शन जो आपकी समरी है वो दिखा दी जाएगी. आपसे वापस पूछा जाएगा कि क्या आप सेव करके फाइनल मार्किंग के लिए भेजना चाहते हैं या नहीं. अगर नहीं तो आप नो पे क्लिक करें, आप वापस से अपने पेपर पे आ जाएंगे. अगर आप यस पे क्लिक कर देते हैं तो आप नेक्स्ट विंडो पे रीडायरेक्ट होंगे जहां पे बोला जाएगा कि आपके रिस्पॉन्सेस को फाइनल मार्किंग के लिए भेज दिया है. आप ओके पे क्लिक करिए, आपका रिजल्ट सबमिट हो जाएगा एंड देन यू कैन सी योर रिजल्ट. फाइनली रिजल्ट आपके सामने है एंड रिजल्ट के बाद में जो कट ऑफ है वो एनटीए की तरफ से कुछ दिन बाद बताई जाएगी. अगर आपका परसेंटेज उस कट ऑफ से ज्यादा है दैट मीन्स यू हैव क्लियर नेट. अगर आपका परसेंटेज उस कट ऑफ से कम है दैट मीन्स यू स्टिल हैव टू सिट अगेन फॉर द एग्जाम एंड क्लियर इट. So with that note, I would like to take your leave. I've tried to talk about the entire online setup in this video and I'm telling you guys, you don't need to worry about anything. Sab kuch aapki screen pe flash karega aur aap tab tak correction kar sakte hai jab tak aap submit pe click nahi kar dete. Jab tak aapne submit pe click nahi kiya hai, agar aapne koi error bhi kar diya hai, so aap use rectify kar sakte hai. ऑनलाइन एग्जाम बनाया ही स्टूडेंट की कन्वीनियंस के लिए जाता है. सो डोंट एवर थिंक दैट दिस एग्जाम इज गोइंग टू बी अ टफ वन फॉर यू. ऑल्सो आई वुड लाइक टू टेल यू दैट इफ यू लाइक दिस वीडियो देन प्लीज गिव इट अ बिग फैन थम्स अप. यू कैन ऑल्सो शेयर दिस वीडियो विद अदर नेट एस्पिरेंट्स बिकॉज शेयरिंग इज केयरिंग. सब्सक्राइब टू दिस चैनल बिकॉज आई पोस्ट वीडियोज एवरी वीक for UGC NET aspirants in order to boost their exam preparation. You can also follow me on the social media platforms. The links of the same are given in the description box below. If you wish to join online course for UGC NET English Literature, you can go to my website arpitakarwa.com and find all the details there. So that's it for this video lecture. We'll meet soon in the next video lecture. Till the time we meet next, happy learning, keep loving literature and stay tuned to arpitakarwa.com.